तो हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप सबका भाई रमेश प्लम्बर फिर से हम एक न्यू वीडियो में आपको स्वागत करता हूं। मैं एक लग्जरी बाथरूम को फिटिंग लेकर आया हूं। देखिए, एक न्यू इटालियन डिज़ाइन का लग्जरी बाथरूम हम लोग फिटिंग करने जा रहे हैं। अभी देख सकते हैं फिटिंग हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और यही है लग्जरी बाथरूम फिटिंग जो हम आपको करके दिखाएंगे कैसे कर रहे हैं। आगे की वीडियो में आपको बताएंगे कैसे करना है। तब तक के देखिए, ये लग्जरी बाथरूम का डिज़ाइन सबसे मस्त और सबसे स्मूथ है। देख पा रहे होंगे आप वीडियो में। ये हम लोग का पॉइंट जो छुड़े हुए हैं, और बताइएगा कमेंट करके कैसा वीडियो आप लोग को लग रहा है। और फिटिंग का वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे, इसका आप लोग का इंतज़ार रहेगा। चलिए ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।